हेलो एवरीवन। अगर आपको सर्दी में काफ़ी ज़्यादा खांसी हो रही है, जुकाम हो गया है, तो इसके लिए बहुत ही अच्छी रेमेडी लेकर आई हूँ। और हाँ, ये जो आजकल वायरल फीवर चल रहा है या आप कह सकते हो वायरस चल रहा है कोविड का, तो आपको अगर उससे बचना है ना, तो आपने सिंपली क्या करना है, जब आपको खांसी जुकाम हो जाए तो आपने लेना है लौंग। 4 से 5 लौंग लीजिए, अगर आपको ज़्यादा है तो 7 लौंग ले लीजिएगा। बच्चे ले रहे हैं तो आपके लिए उसके लिए 2 लौंग काफ़ी रहेगी। आपने उसको तवे में भून लेना है। जब उसकी स्मेल आने लगे ना, तो लौंग को आपने अच्छी तरह से उसकी स्मेल लेनी है, अंदर तक डीप ब्रीथ लेना है कह सकते हो, जिससे कि आपको काफ़ी अच्छा राहत मिलेगी। काफ़ी अच्छी तरह से ये वर्क करता है। इसी टाइप की वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए। बाय बाय।